نحمد ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي محترم سامعین کرام میں نے آپ کے سامنے سورہ کہف کی آیت نمبر 83 اور 84 کی میں نے تلاوت کی ہے باری تعالیٰ ان آیات میں ارشاد فرماتے ہیں وہ آپ سے ذوالقرنین کے متعلق پوچھ رہے ہیں آپ کہہ دیجئے میں ابھی تمہارے سامنے اس کا حال بیان کروں گا ہم نے اس کو زمین میں بڑا اقتدار بخشا تھا اور ہم نے اسے ہر چیز تک رسائی حاصل کرنے کا ساز و سامان دیا تھا حضرات محترم انشاءاللہ عزیز آج کے صبح جمعہ میں ذوالقرنین کا واقعہ اور اس سے ملنے والے دروس اسباق کیا ہیں اس پر میں کچھ باتیں اختصار کے ساتھ رکھنے کی کوشش کروں گا اس سے پہلے ذوالقرنین کا واقعہ سے پہلے حضرت موسیٰ اور خضر علیہ السلام کا واقعہ ہے اور اس کے بعد ذوالقرنین کا یہ واقعہ آیا ہے اور پورے قرآن مجید میں یہ واقعہ صرف اسی جگہ آیا ہے کہیں اور اس کا ریپیٹیشن نہیں ہے صرف اسی سورہ کاف میں یہ دونوں واقعات اللہ نے ذکر کیے ہیں ان دونوں واقعات میں اگر آپ غور کریں گے نا تو بڑا کانٹراسٹ دکھے گا یعنی بالکل اپوزٹ چیزیں آپ کو اس میں کھل کر واضح ہوں گی موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ اگر آپ میں نے گزشتہ بار غالباً رکھا اس پر موسیٰ علیہ السلام کو پتا ہے کہ غلط ہو رہا ہے یہ غلط ہے جو کر رہے ہیں شرعی حساب سے خضر جو بھی بندہ تھا وہ اللہ کے حکم سے کر رہے تھے وہ الگ بات ہے لیکن شرعی نقطۂ نظر سے بظاہر دیکھے جانے والی آنکھوں سے وہ ایک معصوم بچہ ہے آپ اس کی جان لے رہے ہیں اچھی بڑی کشتی ہے آپ اس میں سوراخ کر رہے ہیں غلط کام ہے آپ اسے بول تو رہے ہیں مگر آپ اسے روک نہیں پا رہے ہیں آپ اسے روک نہیں پا رہے آپ کے پاس میں وہ پاور نہیں ہے وہ اقتدار قوت نہیں ہے حالات پر آپ کا کنٹرول نہیں ہے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ وہ اظہار کر رہے پروٹیسٹ کر رہے اپنی جگہ میں وہ ہو رہا ہے اس کے برعکس ذوالقرنین کا واقعہ اگر آپ دیکھیں گے قرآن کہتا انا مکنا لہ فی الارض ہم نے اسے زمین میں بڑا اقتدار دے رکھا تھا سارے اسباب ہم نے مہیا کر دیے تھے وہ جو چاہے جب چاہے جیسے چاہے وہ کر سکتا تھا بالکل کانٹراسٹ پاور ہے اتھارٹی ہے اور اسے کوئی روکنے والا نہیں ہے یہ دونوں نمونے قرآن مجید ہمارے سامنے رکھ کر بسا اوقات کے اکثر اوقات ہماری اپنی زندگی میں کچھ ایسے مواقع حالات آ جاتے ہیں جہاں ہم چاہتے ہوئے بھی کچھ کر نہیں پاتے ہیں ہمارے ہاتھ بندے ہوئے ہوتے ہیں پتہ ہے کہ غلط ہے لیکن ہم کچھ کر نہیں پاتے اور بسا اوقات ہم ان کو روک بھی سکتے ہیں تو ان دونوں حالات میں مومن کا رویہ کیسے ہونا چاہیے گا جہاں وہ کچھ قدرت نہیں رکھتا ہے وہاں کیسے بہیو کرے جہاں وہ حالات کو بدلنے کی کوشش کرتا ہے تو ان حالات میں مومن کا کردار کیا ہونا چاہیے گا یہ دونوں نمونے قرآن ہمارے سامنے بیک وقت رکھتا ہے کانٹراسٹ پکچرز قرآن مجید میں جو واقعات آتے ہیں وہ انفارمیشن دینے کے لیے یا جاگرافیکل لیڈ دینے کے لیے کہ بھئی فلاں جگہ ہے ایسا ہے وہ ہے جانا چاہیے ایکسکرشن انجوائمنٹ کے لیے اس کے لیے نہیں آتے ہیں بلکہ قرآن مجید میں جو بھی واقعہ اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے اس سے مقصد یہ ہے کہ آپ اس سے اپنی زندگی گزارنے کے لیے ویلیوز کیا ہونے چاہیے گا ہم کیسے زندگی گزاریں اس کو ہم حاصل کریں اس کو ہم سمجھیں بلکہ آپ ذرا اس اینگل سے سورہ کہف کو دیکھیے گا میں نے گزشتہ ہفتے
शिर्क के एंगल से मैंने सूरह कहफ को समझाया था, अब इस हफ्ते पावर पर्सपेक्टिव से आप देखिएगा। पावर, कुदरत, इख्तदार, ताकत। पहला वाकया नौजवानों का वाकया है। सब कुछ था उनके पास में, बड़ी आरामदा जिंदगी गुजरती थी, और लिखा है कि वो शहजादे भी थे या बड़े लोगों की औलाद थी, सब कुछ था। मगर जब हक सामने आया है तो एक वक्त ऐसा आया कि अपनी जान बचाना मुश्किल हो गया, वो सारा कुछ छोड़ के वो चले गए, खाली हाथ गए। सब कुछ था, पावरफुल थे, मगर वक्त आया तो पावरलेस हो गए, कुछ भी, जान बचाना मुश्किल हो गई, गार में जाकर पनाह ली है। दूसरा वाकिया बाग वाला, वेरी रिच बाग, समर, सब कुछ है, हिफाजत, पानी। तो वो मैं भी कोई चीज हूं वाला खन्नास जहन में आया है। फिर कुरान ने कहा कि जुल्म किया, शिर्क किया, कुफर किया, नाशुक्री कह लें या माल और अजबाब पावर का गलत इस्तेमाल कह लें। तीसरा वाकया हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का पावरलेस है, और चौथा वाकया ज़ुल्क़र्नैन का वेरी पावरफुल है। इन चार वाकया से आदम अलैहिस्सलाम का वाकया दरमियान में है, वो तो बुनियाद है, मैं उसे छोड़ रहा हूं। ये जो चार वाकयात हैं, इसमें से हर वाकये में एक एक नुक्ता कुरान हाईलाइट करता है। अब आप पावरलेस हो गए हैं नौजवान, उनका सबसे बड़ा हथियार अल्लाह पर ईमान और अल्लाह पर तवक्कुल, ये काम करेगा। दूसरा, आपके पास दौलत आ गई है, इख्तदार आ गया है, आप उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें, वरना अल्लाह वो पावर ले लेगा। तीसरा वाकिया मूसा अलैहिस्सलाम, जिंदगी में हम कैसे आगे बढ़े, कैसे मसाइल को हल करें, कुरान नुकात रख रहा है। पर्सनालिटी डेवलपमेंट कह लें आप, या एम्पावरमेंट कह लें आप, कुछ भी कह लें, कुरान का अपना अंदाज है। तीसरा वाकिया हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का सबर, आपके पास इख्तियार नहीं है, कुदरत नहीं है, आप तवक्कुल करेंगे, दूसरा आप सबर करेंगे। सबर का माना पीछे हटने का नहीं है, आप अपने मौके पर खड़े हैं, आपने जबान से कहा कह दिया, गलत है उतना तो मैं कह सकता हूं ना, हाथ से रोक नहीं सकता ये और बात है, लेकिन जबान से कह सकता हूं कि गलत है वो आप कहें, सबर ये है। हालात नामवाफिक है, दुश्मन बड़ा ताकतवर है, मुसलमान क्या करे, तवक्कुल करे, सबर करे, गलत है बोले। और चौथा ये जो वाकया है ज़ुल्क़र्नैन का, इसमें दो बातें हैं, एक अजबाब रिसोर्स जिसे आप कहते हैं वो, और फिर इल्म, ये दो चीजें, और अल्लाह की रहमत अगर आप चाहें तो। ये जो छह नुकात हैं, इसी पर कुरान मजीद सूरह कहफ में बहस करता है। अब आइएगा, ये जो आयात मैंने आपके सामने रखी है, एक सिलसिला है, मैं तेजी के साथ कुछ बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। आयत नंबर 83 से अल्लाह फरमाते हैं कि ये आपसे ज़ुल्क़र्नैन के बारे में पूछते हैं, नबी आप फरमा दीजिएगा कि अभी मैं तुम्हारे सामने उसका जिक्र करूंगा। कुरान मजीद का अंदाज आप देखिएगा, मिन्हु ज़िक्रा अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा, हालांकि ज़िक्रहु भी बोल सकता है, हम उसका जिक्र अभी करेंगे, लेकिन कुरान मजीद उस एक लफ्ज को छोड़कर दो लफ्ज लेकर आया, मिन्हु ज़िक्रा। कुरान बताना यह चाहता है कि हम ज़ुल्क़र्नैन की पूरी तारीख आपके सामने नहीं रखेंगे, वो कब पैदा हुआ, उसके माँ बाप कौन थे, वो किस ज़माने में था, उसका हम असर कौन था, वो कौन से इलाके फतह किया, वो जोग्राफिकल लोकेशन क्या, ये सारा नहीं बयान करेंगे, मिन्हु ज़िक्रा। बल्कि इंसान की जिंदगी गुजारने के लिए जो अहम चीजें जरूरत है, हम सिर्फ उनका जिक्र करेंगे जिससे आप सबक लें, जिससे आप सबक हासिल करें। गोया
अव्वल ही में कुरान इस बात को एस्टैब्लिश कर रहा है कि यह कुरान तारीख की किताब नहीं है, एंजॉयमेंट, एंटरटेनमेंट या इंफॉर्मेटिव उन मानों में वैसी किताब नहीं है। ये किताब हिदायत की किताब है। जिंदगी हम कैसे गुजारें, उनके उसूल इस किताब में अल्लाह ताला ने बयान किया है। अब ज़ुल्करनैन कौन था, इस पर आप तफासील देख लीजिएगा, लंबी चौड़ी बहसें। बाद लोगों ने कहा कि अलेक्जेंडर द ग्रेट वो होगा, लेकिन जाहिर बात है ये ज़ुल्करनैन अल्लाह पर ईमान रखने वाला है और वो यूनान का था, बुत परस्त था, तो वो तो नहीं हो सकता। अक्सर लोग जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अली रहमा की जो तहकीक है उसी पर अक्सर लोगों का ये कहिएगा कि मानते हैं कि ये बात दिल लगती बात है, लेकिन फिर भी अल्लाह वाला। उनका कहना ये है कि ईरान का एक जो बादशाह था 1971 में, शाह ईरान जो था उस वक्त का रजा शाह बैलवी, उसने खुदाई की तो वहाँ एक मुजस्मा निकला। उनके यहाँ एक बादशाह गुजरा है जिसका अंग्रेजी में साइरस कहते हैं और उर्दू में गालिबन का खैरोस कहते हैं, काफ से उसका नाम लिखा जाता है। बहरहाल वो था, उसका जो मुजस्मा निकला है उसके सर पे जो ताज था उसमें दो सींग लगे हुए थे, ये खर सींग को कहते हैं। तो उस हिसाब से ज़ुल्करनैन उसका लकब है, साइरस उसका नाम है, दो सींग वाला। एक माना तो बाद लोगों ने यह कहा, बाद हजरात ने कहा कि खरन से मुराद जो है ममलिकत है। उस वक्त ईरान में दो बड़ी सल्तनतें थी, ये बहुत बड़ा फातह बादशाह था, उसने उनको फतह किया और एक सल्तनत उसने बना दी, तो इस मुनासिबत से जो है उसका नाम जो है वो दो सिंगों वाला या दो इलाकों को फतह करके एक फतह करने वाला। इसके अलावा ये वो बादशाह था जिसने यहूदियों को अपने शहर यरूशलम वापस जाने की इजाजत दी थी, वरना बख्त नजर ने हमला करके इनको कैदी बना के वो ले गया था अपने गांव इराक लेकर चला गया था, शाम बाबुल वहां गुलाम थे। ये ईरान इसने इराक पर फतह किया और वहां जो बनी इसराइली थे उनको उसने वापस कर दिया कि भाई अब तुम आजाद हो, जाओ अपने शहर यरूशलम उसे आबाद करो। इस वजह से आज भी यहूदियों के यहां ये जो साइरस है इसका एक बड़ा अहम मुकाम है, और गालिबन यही वो वजह थी जिसकी वजह से यहूद ने आकर हुजूर से सवाल पूछा था कि ज़ुल्करनैन कौन था। यही वजह थी कि उनकी तारीख में ये एक बहुत बड़ा आदमी रहा। बहरहाल मैंने कहा ना अल्लाह बेहतर जानता है कौन था। उसके बाद वाली आयत में अल्लाह फरमाते हैं इन्ना मक्कन्ना लहु फिल अर्ज। कुरान मजीद में ये मक्कन्ना का जो लफ्ज है ना सिर्फ तीन जगह आया है, दो जगह हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए आया है और एक ज़ुल्करनैन के लिए आया है। अब आप जरा यूसुफ अलैहिस्सलाम के इख्तदार को जरा तस्वुर में रखिएगा। वो आयत मैं आपके सामने रख रहा हूँ, सूरह यूसुफ आयत नंबर 21 है, वकज़ालिका मक्कन्ना लियूसुफ फिल अर्ज। हमने जमीन में यूसुफ को क्या दिया था, इख्तदार दिया था, ऐसा इख्तदार जहां बादशाह से ज्यादा उनका चलता था, वो जैसे चाहे वो कर सकते थे, सारे मुल्क के वसाइल उनके कंट्रोल में थे। तो पावर एंड अथॉरिटी, कुरान कहता है कि हमने पावर एंड अथॉरिटी ये हमने ज़ुल्करनैन को दिया था। उसके बाद एक बहुत खूबसूरत बात कुरान मजीद रखता है हमारे सामने, वो ये है वातैनाहु मिन कुल्ली शैइन सबबा। ये सबबा बहुत अहम लफ्ज है। सबबा कहते हैं किसी भी चीज तक रसाई हासिल करने का साजो सामान, जरिया, ये है सबबा। किसी चीज को हासिल करने के लिए जो चीज जरूरत है वो अल्लाह ने उसे दी थी। जैसे आज अगर आप अंग्रेजी में कहें तो रिसोर्सेस, और वो रिसोर्सेस बहुत सारे रिसोर्सेस, और उसके पास में जो है टेक्नोलॉजी थी, बड़ी फौज थी, और पता नहीं मैन पावर था, ये सारा अल्लाह ने उसे दिया था, जिसकी वजह से वो फर्दर रिसोर्सेस उनको जो हासिल करने का जरिया बनाता है। मसलन छोटी सी मिसाल, आपके पास में कंप्यूटर है, आप उस कंप्यूटर के जरिए ऑनलाइन कारोबार करते हैं, तिजारत करते हैं, यह है सबबा। कुरान इस सबबा को लाकर एक बहुत बड़ी हकीकत की तरफ इशारा करता है, वो ये है अल्लाह ने अगर आपको रिसोर्सेस दिए हैं
आपके पास घर है, कार है, पता नहीं बिजनेस है, या आप अच्छा बोल सकते हैं, अच्छा लिख सकते हैं, अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं, अच्छा प्रेजेंटेशन कर सकते हैं, अच्छा गुड ऑडिटर हैं आप, अकाउंटेंट हैं आप, जो भी आप रख लीजिएगा, ये सारा सबबा है। अल्लाह ने जब आप इतना सारा आपको दिया है तो आप उनसे करें क्या, करें क्या, यह अहम सवाल। हमारी एक सोच है, ज़ुल्क़र्नैन की एक और सोच है। आगे अल्लाह फरमाते हैं फअत्बअ सबबा, उसने इन अज़बाब को इस्तेमाल करके मजीद अज़बाब को हासिल करने की कोशिश की। एक नजरिया यह हो सकता है, अल्लाह ने मेरी जरूरत की सारी चीजें दी, मैं आराम से बैठूंगा, लेट मी एंजॉय लाइफ, मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं, चार पुश्ते बैठ के खा सकती है, मैं खाऊंगा। लेकिन कुरान का अंदाज ये, कुरान आपको मोटिवेट कर रहा है कि आपको अल्लाह ने जो रिसोर्सेज दिया है उससे आप मजीद रिसोर्सेज बनाएं। मसलन आप तिजारत करते हैं, आपकी एक होटल है और वो होटल में आप जो शराब नहीं बेचते हैं, फहाशी नहीं है, और होटल चल पड़ी, दूसरी होटल खोलिए आप, कोई मसला नहीं है। आप एक के बजाय 10 खोलिएगा, वो 10 होटल है, वो जो शराब बाटी होटल है उसे बंद करने का जरिया बन सकती है। फअतबा सबबा, एक फैक्ट्री है, दूसरी बनाइए, कोई मसला, थिंक बिग, बड़ा सोचिएगा, और उसे जैसे कुरान कहता है वैसे सोचिएगा। अच्छा अब आदमी खुश हो जाएगा कि कुरान ने कहा कि एक फैक्ट्री, तो मैं 2 फैक्ट्री बनवा लेता हूं, 3 बनवा लेता हूं, मेरे पास और पैसा आएगा, पहले 2 पुश्ते खाती थी, अब 4 पुश्ते खाएंगी बैठ के आराम से। नहीं, ये कमाल है कुरान का। कुरान एक तरफ तो आपको मोटिवेट करता है, फअतबअ सबबा, यूज योर रिसोर्सेस, मेक मोर रिसोर्सेस, एक्सपेंड करो, नो प्रॉब्लम। कुरान मजीद में 3-4 नमूने हैं, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत ये ज़ुल्क़र्नैन का वाकया है, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, ये वो लोग हैं जिनको कुरान बताता है कि हमने बहुत सारा इख्तदार कुव्वत दी थी। उन्होंने क्या किया, मेरे पास अगर पैसा दौलत आ जाती है तो मैं यही कहूंगा कि मैं ऐसा शानदार घर बनाऊंगा यार, 10 बेडरूम्स वाला, और ऐसा स्विमिंग पूल, देखने वाले हैरान हो जाएंगे, ऐसी चमचमाती हुई कार खरीदिएगा, कोई मसला नहीं, अल्लाह ने दिया खरीदिएगा। लेकिन कुरान एक और चीज की तरफ इशारा कर रहा है, ये जो जितने लोग हैं ना जिनको कुरान कहता है कि हमने इनको दिया, उन्होंने किया क्या। यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इख्तदार दिया, उस इख्तदार को उन्होंने इस्तेमाल करके जब कहत आया ना, सारे मिस्र नहीं बल्कि मिस्र के आसपास के इलाकों को जो है उन्होंने मदद की है, उनके मसाइल को हल किया है, उनके मसाइल को हल किया है। दाऊद अलैहिस्सलाम अदल को कायम किया है, सुलेमान अलैहिस्सलाम उस इख्तदार को लेकर दावत का काम कर रहे हैं। हर नबी आप देखिएगा, जिसको अल्लाह ने दिया है उसे वो दूसरों की मदद के लिए इस्तेमाल करता है। कुरान इसी को हाईलाइट करता है ज़ुल्क़र्नैन के वाकये में। अच्छा, इससे पहले का वाकया खिजर का वाकया था, उसमें इंफरादी तौर पर वो मजलूमों की हिमायत, कमजोरों की हिमायत कर रहे हैं, और ज़ुल्क़र्नैन इज्तिमाई तौर पर मजलूमों की हिमायत और कमजोरों की हिमायत कर रहा है, और कुरान को ये इतना पसंद है कि कुरान ने उसका हिस्सा बना दिया। करने का काम ये है, एम्पावर पीपल, लोगों की जिंदगी में आप बदलाव लाए, एक पॉजिटिव बदलाव लाए, जिसकी जो जरूरत है उसे आप मुहैया करें। अगर अल्लाह ने आपको रिसोर्सेस दिए हैं उसे आप डबल ट्रिपल करें, कोई मसला नहीं, मगर उसका फायदा लोगों को होना चाहिएगा। मैं हमेशा ये कहता हूं, अगर आपकी नेकी से, आपके तकवा से अगर दूसरों का फायदा नहीं हो रहा है ना, तो फिर आपको रिविजिट करना होगा अपनी नेकी और तकवा पर। यू हैव टू लुक बैक
ये उसूल है, कुल्लिया है कुरान का, फायदा होना चाहिएगा, इंसानियत को फायदा पहुंचना चाहिएगा। अच्छा, तीन सफर उसने किए। पहला सफर, मैं बिल्कुल इख्तिसार से बात को रख रहा हूं, पहला सफर जो कुरान मजीद रख रहा है उसका, वो ये है कि वो एक ऐसी जगह गया है जहां पर लोग जो है बड़े साफ किस्म के लोग हैं, नरम किस्म के लोग हैं। कुरान मजीद कुछ ज्यादा तफसीलात नहीं देता उनके बारे में, या तो उन्होंने उस इलाके को फतह कर लिया, जो भी था। अब अल्लाह ने उसके सामने दो ऑप्शन दिए हैं, एक एक लाइन में कुरान आप जरा देखिए। मैं बताना यह चाहता हूं कि तीन सफर तीन अलग अलग स्ट्रैटेजी, इख्तदार का इस्तेमाल तीन अलग अलग तरीके से, कुव्वत, पैसा, दौलत, एक मसले का एक ही हल नहीं होता, एक मसले के कई हल होते हैं, यह सारा इस वाक्य में है। अच्छा, तो पहली जगह गए तो अल्लाह ने कहा मैं आपको दो ऑप्शन देता, एक आप चाहें तो इनको अजाब दें, आपने फतह कर लिया ना, आपके बंदी है, जो चाहे वो आप करें इनके साथ, या आप इनके साथ हुस्न सलूक का मामला करें। बड़ा खूबसूरत कुरान लेकर आए, तमाम तर्जुमे में आप उनके साथ एहसान करें, नरमी का बर्ताव करें, यही लिखा है। लेकिन कुरान के जो अल्फाज है ना, वो क्या बोलूं, तत्तखिज़ फीहिम हुस्ना, उनसे अगर आप कुछ ले सकते हैं अच्छी बातें तो ले लीजिएगा, कोई मसला नहीं। ये अंदाज है कुरान का, आप उनके साथ अच्छा कीजिएगा और कुछ वहां से ले सकते हैं तो लीजिएगा, अच्छी बातें लीजिएगा, कोई मसला नहीं। आपको पता है कोलंबस वो गया था हिंदुस्तान दरियाफ्त करने, मगर गया वो अमेरिका गया था, और उसने लिखा है वो जो वहां के नेटिव्स थे, उसने लिखा कि दे आर वेरी सॉफ्ट पीपल, नरम लोग हैं, वहां कोई रिसोर्सेस नहीं है, वहां पेट्रोल सोना चांदी कुछ नहीं है, वी कैन मेक दीज पीपल एज स्लेव्स एंड यूज देम एज रिसोर्सेस, हम लोगों को ही बेचेंगे और रिसोर्स बना लेंगे। ये आज के जमाने की ज़हनियत है, बड़े बड़े लोग जो कॉलोनाइज कर गए हैं, ब्रिटिश उठा लें आप या जर्मन उठा लें, जितने भी पुर्तगीज आए, सारा क्यों ट्रेड रूट्स चाहिए हमको, मगर यहां ये एक बादशाह है, उसका एक अलग देखने का रुख है, एक मोमिन वो कैसे देखता है। उसने क्या कहा, उसने कहा खाल अम्मा मन जलम फसफन अज़ीम हो, देखो जिस किसी ने भी जुल्म किया होगा हम उसे अनकरीब सजा देंगे। अच्छा, होता क्या है, बड़े बड़ा इंटरेस्टिंग ये है, होता यह है कि जब आप किसी मुल्क को फतह करते हैं या कुव्वत उस पर आ जाती है आपको, तो वहां के जो बड़े लोग होते हैं या पुराना बादशाह होता है, जो भी होता है, वो आपके पास आते हैं, तोहफे लेकर आते हैं, आपकी तारीफें करते हैं, ठीक है, ताकि वो बच जाए, और उसी दरमियान में वो फला आदमी बुरा है, फला आदमी बुरा, आप उससे जरा होशियार रहे, ये भी वो बोलते हैं, जिसे आज के जमाने में लॉबिंग कहते हैं, या आज के जमाने मीडिया करप्शन जिसे कहते हैं आप। और ज़ुल्क़र्नैन का कमाल यही है कि वो उन लोगों की बातों में झांसे में नहीं आ रहा है, वो अदब को कायम कर रहा है, वो कह ये रहा है कि जिसने भी जुल्म किया, जिसने में भी उसमें वो सारे लोग आ गए, लीडर भी आ गया उसके अंदर, जिसने भी जुल्म किया हम उसे सजा देंगे। अच्छा, होना ये चाहिए था कि जिसने अच्छाई की उसे इनाम देंगे, लेकिन ईमानदार बादशाह था, उसने क्या कहा जरा देखेगा, वह अम्मा मन आमना वह आमिला सालिहन फलहु जज़ाअल हुस्ना, मैं क्या दूंगा, आप ईमान लेके आप अच्छा काम कर दो, अल्लाह देगा। हां, आपने गलत किया, सजा यहां भी दूंगा और आखिरत में भी होगी आपको सजा, मगर दुनिया में मैं आपके ईमान लाने की और आपके नेकी करने की मैं क्या सजा दूंगा। कुरान एक एक बीमारी को हाईलाइट कर रहा है। आज के जमाने में कोई इदारा है, कोई आदमी खैर फलाह का काम करता है, तो उस फलाह के काम को इनकैश करके आप फंड दें, मैं फ्रॉड करूंगा, ये तस्वीर है, लोग कमाना चाहते हैं, कारोबार है, कारोबार बना लिया लोगों ने, भाई आप नेकी का काम करते हैं तो उसकी जजा अल्लाह देगा आपको, आप दूसरों से क्यों जजा मांगना चाहते हैं, तस्वीर है ना। तो यहां उसने यही कहा, हाँ ये होगा
कि आपके काम में मैं कुछ आसानी पैदा कर दूंगा। ज़ुल्क़र्नैन स्टीरियोटाइप लेकर, आज मुसलमानों में एक बहुत बड़ी कमजोरी है, हम कोई एक जमात है, कोई एक कबीला है, कोई एक पता नहीं मसलक है, उसका कोई एक आदमी बुरा है ना, आप सारों को स्टीरियोटाइप कर देते हैं, सारे लोग ऐसे भाई, सारे हिंदू दुश्मन। नहीं, ऐसा नहीं है। अभी हिंदुस्तान में ऐसे गैर मुस्लिम है जो आपके लिए खड़ते, आपके लिए बात करने के लिए तैयार है, ये और बात है कि हम उनका साथ नहीं देते। ये जो स्टीरियोटाइपिंग है उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि हम मामले को इन्वेस्टिगेट नहीं करते, हम खुद पढ़ते नहीं, किसी ने पढ़ा, किसी ने लिखा और हम उसी के पीछे चलते आ रहे, आज तक चलते आ रहे, 50 साल हो गए, किसी ने किताब में लिख दिया उसी को रटे रटाए बोलते जाते, हमने कभी खुद किताब खोल के देखने की वो कोशिश नहीं की आखिर लिखा क्या है। इन्वेस्टिगेट आप कीजिए ना। ज़ुल्क़र्नैन कहता है कि नहीं भाई, हम इन्वेस्टिगेट करेंगे, जिसने जुल्म किया हम उसे सजा देंगे। अच्छा, दूसरा सफर, एक ऐसा इलाका जो नो सिविलाइजेशन, नो आर्किटेक्चर, घर नहीं, यहां उसकी पॉलिसी क्या रही मालूम? कुछ नहीं किया, छोड़ दिया, कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते, आगे बढ़ गया। सारा सबक है। तीसरा, एक पहाड़ी इलाका, बहुत सारी बातें हैं, मतलब और भी बहुत सारी चीज पर कही जाती है, उलमा ने लिखा, मैं सिर्फ नुकात आपके सामने रख रहा हूं, 2-3 मिनट में बात खत्म कर लेता हूं। तीसरा जो गया है, एक पहाड़ी इलाका है, वहां के लोग जो है जबान जो बोलते हैं वो भी उनको समझ नहीं आ रही है। बहरहाल जैसे भी था, उन्होंने समझाया कि याजूज माजूज, ये एक अलग मसला है, याजूज माजूज कौन है, फिर कभी इंशाल्लाह उस पर बात करता हूँ। बहरहाल वो आते हैं, हम पर हमला करते हैं, नुकसान पहुंचाते, फिर चले जाते हैं। हम आपको खराज देना चाहते हैं, तीसरा स्ट्रैटेजी, हम आपको पैसा देंगे हर साल रेवेन्यू। चाइना करता है, चाइना, आप लोग इन दोस्त हजरात हैं, आज मुस्लिम ममालिक में बहुत सारी दोस्ती उसकी बढ़ रही है। इंडोनेशिया में अभी उसने कई पोर्ट्स खरीदे हैं, उसके पोर्ट्स हैं, उसका बहुत बड़ा नुकसान ये होता है, इंडोनेशिया में हर जगह आजाद होती है मगर उस पोर्ट के अंदर नहीं होती है, इसलिए कोई इलाका दूसरे का है। सऊदी अरब में अरामको एक अलग इलाका, इट्स ऑल टुगेदर ए डिफरेंट वर्ल्ड, आप जा नहीं सकते उसके अंदर, वहां क्या होता है आपको पता नहीं चलता। ये करता है चाइना, जिंदगी भर उसकी सखाफत, उसके गुलाम खराज देते रहो। अच्छा, ज़ुल्क़र्नैन के पास में 2 ऑप्शन थे, एक चलो भाई इंतजार कर लेते हो, जब आएंगे हमला करेंगे, हम उनको खत्म कर देंगे, मसला एकदम से खत्म हो गया। दूसरा, चलो ये कहते हैं कि आप दीवार बना दें, वो कुरान में तो उन्होंने सद्दा का लफ्ज किया, इसने रदमा का लफ्ज बोला है, बहुत खूबसूरत बातें उसके अंदर, हम दीवार बना देते, पैसा सालाना वसूल करते रहते हैं। 2 ऑप्शन थे ना, मगर उसने क्या किया, उसने तीसरा ऑप्शन उठाया। ये बहुत अहम है, करने का काम है, वो है एम्पावर द पीपल। मैं नहीं करूंगा, तुम करोगे। मैं टेक्नोलॉजी बोलूंगा, मैं तरीका बताऊंगा, मगर मेहनत तुम करोगे, लोहा तुम लाओगे, तांबा तुम पिघलाओगे, मैं रहूंगा, लेकिन करोगे तुम। कल के दिन अगर कुछ मसला हो गया दीवार के साथ, तुम खुद प्रोसेस तुम्हें पता है ना, तुम कर लो। एम्पावरिंग द पीपल, आज करने का काम यह है। अल्लाह ने आपको रिसोर्सेज दिए हैं, आप बड़े कामयाब ताजिर हैं, कोई तिजारत करना चाहता है आप बोलिएगा, आप बड़े उस्ताद हैं, आलिम हैं, कोई आपसे इल्म सीखना चाहता है आप उसे सिखाइएगा, उस्तादी के गुरु जानना चाहता है आप उस्तादी के गुरु से सिखाइएगा, ये नहीं कि अगर मैं उसे सिखा दूंगा तो मुझसे बड़ा कहीं ना बन जाए, नहीं जनाब, आपका ईमान इस पर होना चाहिएगा कि वो आपके कमाई में से नहीं बन रहा है, वो अपने बलबोते पे बन रहा है, वो आपकी कमाई में से नहीं खा रहा है, वो अपनी कमाई खा रहा है। वो एम्पावरिंग द पीपल आज करने का काम है। 100 को 1000 कैसे बनाए, 1000 को 1,000,000 कैसे बनाए, सेमिनार करते हैं लोग, कुरान 1000 साल पहले उस पर बात करता है, एम्पावरिंग द पीपल, UN का डिक्लेरेशन उसमें लिखा हुआ है, एम्पावर द पीपल कुरान करता है, लोगों का खुद मुख्तार बनाए, आप उनको जिंदगी जीने का सलीका बताए। अच्छा, उसके बाद बड़ी खूबसूरत बात है, उसने कहा कि मुझे नहीं मालूम ये दीवार
कब तक रहेगी? जब मेरा रब चाहेगा दीवार गिरा देगा। मिलियन रास्ते पर चला जा सकता है, मगर अच्छे जूते के अंदर एक छोटा कंकर अगर आ जाए ना, तो आप अच्छे रास्ते पर चल नहीं सकते हैं। मैं कहना ये चाहता हूँ कि हम बाहर के मुश्किलात या दुश्मनों से नहीं हारते, बल्कि अंदर के दुश्मनों से हम हार जाते हैं, और सूरह कहफ वही बताती है। अखुल लिहाजा अस्तफ़ला सालम सलम।